Honestly. And on behalf of BHSFI University, I welcome you on board. Thank you. We'll start with a brief introduction of you. So I'm Osman Siddiqui. I am a barrister. I've been practicing law, but alternatively, in 2007, there was an organization by the name of Karachi Center for Dispute Resolution. There were jurists and other business personnel who had originally envisioned that the backlog in court is too extensive. So they basically wanted to have an alternate court systems. So for that purposes, then the Karachi Center for Dispute Resolution, which then later onwards became the National Center for Dispute Resolution, was actually formed. So the basic purpose for the National Center was that we had conflict resolution and mediation both that was propagated over here. And this had been going on since 2007. Then, of course, we, over a period of time, conducted sessions in quite a few corporate entities where we would give mediator trainings, and then people would be, you know, they would be given certificates as mediators. So the court then later onwards signed an MOU with us that these sort of conflict resolution and mediation mechanism, that is something that should be introduced, and people should have a better understanding of how things can be propagated outside of court. And that is how then originally this then started off. I got a request for the video. Just a second, please. I'll just start that. So I had also gone through the course details that I had seen, which Tehsin Saiba had shared with me. But there were quite a few things that were covered in this course of yours. Is this like an elective, Tehsin Saiba, or is? Yes, this is an elective course. I think you had shared that one. So what we'll do is we'll touch upon the basics that so to take the entire thing forward, we'll start off by what basically we had been propagating over here, and that is covered under the phases itself, as in the conflict resolution mechanism that we had covered. I'll share a bit of these things with you, and specifically in regards to the current law that have been enacted, so that there'll be a better understanding of when we speak about conflict resolution. In your perspective about the law, it always then has a better perspective. So to start off, okay, so there was a bill that was introduced in 2017 in the National Assembly. That was the first step towards a system that was trying to be introduced in Pakistan that would, in a legal perspective, invite people to resolve their disputes outside of court.
it was known as the Alternate Dispute Resolution Act of 2017. In this specific act, they had spoken about conciliation, mediation, and conflict resolution itself. So, of course, your course would be more towards conflict resolution in business environments. Is that the case, Tehsin Sahib? Yes, it's more related to business. Right. One more thing, our worthy Pro Vice Chancellor has joined us as well. I guess, yes, Dr. Minhas Sahib. Afnan, please on your video as well. Ji. Can you see me? Yes. Thank you. So, all right. So, as I was mentioning earlier, the more ADR was introduced into the criminal procedure and the civil procedure, the more business entities also started looking into it. And they found that this is something that over a period of time, people would be more inclined towards. Slowly and steadily, the law itself started evolving. And when it evolved, we had a number of these amendments that were brought in. Now, the interesting part is that majority of the entities, of course, the corporate entities, they were asked to also their own dispute resolution departments. That is actually a requirement that enlists. The only sad part, if we can put it that way, is that this was only restricted. It was never legislated upon by the other provincial assemblies. So we couldn't have it anywhere else. We do, over a period of time, have seen that the judicial academies, they have been propagating the ADR classes. They have conducted quite a few of those, and in those classes they have actually asked people to have a certain sort of inclination towards having ADR as one of the best methods in order to solve the conflicts. So as I was mentioning earlier, they had incorporated in the law the panchayat system, the compoundable offenses. See, the compoundable offenses are those that if you can get a bail against, if a person has committed a crime, and those offenses that you can get a bail against, they have also included that in the ADR conflict resolution scheme, which they introduced in 2017 through this act, the Alternate Dispute Resolution Act. So now, shall we get into the details, Tehsin Sahib, of what was shared earlier, or would you just want that I should briefly also cover up the areas which was enlisted in your course outline, which was similar to what we do in our mediation as well? You can give an overview of that, because they've already gone through the whole course. Only two or three topics are left, otherwise they are done with that, so they have the idea. All right. So what I'll do is I'll then go a bit further, and I'll not restrict myself to just conflict resolution. So of course, once you identify that if there is a conflict between two parties, and the conflict usually is upon the difference and the interest which they want to achieve, if there is a difference between the two, then of course there's bound to be a conflict that might arise. And of course, for that resolution, you will go into either arbitration or mediation or any of the other ones which I mentioned earlier, like conciliation, or you would even go for negotiations as well, or one-to-one negotiation or assisted negotiation. There are many other ways in which people can pursue this. So nowadays in Pakistan, the most practiced form of conflict resolution is mediation, because arbitration, of course, has been there in Pakistan
in accordance with the 1940 Act. So as per the 1940 Act, the arbitration itself has become somewhat like how court proceedings are. It is a little difficult in that way. So I think there's some sort of a distortion. So the claim that which is filed in court also nowadays, once parties have some sort of a dispute, these disputes are referred to mediation centers. So mediation centers nowadays, of course, we have a national center, so we have our presence there in Islamabad as well as in Lahore. But mediation centers nowadays are looking after the primary basis if someone has some sort of a conflict and he wants that conflict resolved. Where would he go to? It's the mediation centers that have been set up now who are actually referred, and they tend to appoint mediators in order to solve that conflict. Now, there are 10 principles that usually mediation works, these are the 10, you can say, specific ethical steps that are to be taken in order for a mediation to go ahead and to reach upon a solution. So you have like the first thing that the principle covers is if there is some sort of a conflict of interest, then a mediator has to, he recuses himself. Otherwise, the mediator is someone that is chosen by the consent of the parties. So once a case is brought into the mediation center, either if it is referred through court or if it is directly referred to the mediation center, the parties have the opportunity to select their mediator, the person who would then sit with them and solve the entire conflict based upon what the parties present in them. It can be any sort of dispute. It's not restricted to any business dispute or any criminal dispute. It can be a dispute of family nature or anything for that matter. So these specific principles that I talk about, they are to do with how exactly a mediation goes forward. And once that mediation goes forward, how that impact the conflict resolution itself, as in how exactly conflicts get resolved once a mediator is brought in, what are the basic steps that he needs to take into account in order for the conflict to effectively get solved. So the first, as I mentioned, was the conflict of interest. Like if any of the parties, they feel that there is some sort of specific or point mediators, then they have the chance to object, and a mediator who is there to their specific dispute can be replaced, or they add in a co-mediator. Like there'll be two mediators from each party, and those mediators are responsible for creating a communication between both the parties in order for the conflict to be understood and taken forward. They are very specific sort of things that do come to the professional competence of a mediator. So, for example, if the conflict is relating to, an engineering contract for some matter, then the parties have the right to bring a mediator. So the mediator would be a guy who is actually proficient with the like the engineering terminologies, the engineering terms, or whatever sort of things that would want to address that specific conflict. Mediators are not just restricted to lawyers or legal practitioners. Anyone can be a mediator. And of course, anywhere else in the world, nowadays mediation is practiced like how lawyers do practice. It is it is like a para sort of a thing. So it's very lucrative as well. It's a good career path if someone wants to find that. So once, as I was mentioning, the mediator is selected, then there are some sort of professional roles and boundaries
that they have to take into account. Professional roles and boundaries are something that a mediator does not get himself involved in the conflict. He is a third party who evaluates the conflict. Once the conflict is identified, he actually gets the parties to sit upon and they should iron out the differences. Usually the stance is that they do not I think there's some sort of disturbance. Yes. All right, now it's fine. The other part is that once you have the mediator into the conflict scenario, the parties are to take into account that the mediator himself will actually be the one who would try to level the playing field between both the parties. If, for example, one of the parties from a very affluent background, he has a very strong sort of a financial backing, and the other party has somewhat of a weak footing, but has a very strong sort of a claim, the mediator is the person who would actually try to balance. This is known as power balancing. So the power balancing effect is up to the mediator to balance it in such a way that once you see that the parties have there's a stage which both the parties have to introduce their conflict in front of the mediator. So once that stage is completed, the mediator has to take into account that one of the parties are not feeling that they would be at some point in time facing a brim, as in the conflict situation which they are describing. They should have a level playing field. This is something that the mediator takes into account. So once the parties have started communicating, of course, there's an opening statement which usually the mediator asks both the party to narrate before him. In that opening statement, they do state what sort of contractual problem, be it an employee or an employer situation. So the employee can state what was the problem he faced with the employer. And the employer can state that these were the specific problems that he faced when the employee was working for him. So these sort of things do happen when the mediator takes in the introductory statements. So once the introductory statements are completed, the mediator has to then carry out this sort of a power balancing situation that I explained just right now, that whichever party is trying to be a bit more assertive over the other one, the mediator then tries to bring things together. And as far as the mediation itself is concerned, the mediator has to remain impartial. He can't be part of the mediation process itself. So whatever conflict the parties do bring, all he can do is he can make this into a sort of an impartial exchange of facts between both the parties. So once the impartiality is there, usually people are comfortable with the mediator. There are many cases that we had over here at the National Center as well, that people would feel that the mediator is trying to be a bit more partial towards one of the parties. And as soon as that is identified, we know this for a fact that the conflict will never be solved. People would start going around in circles. And if that happens, then there's no point in sitting for the mediation itself. So the mediator usually is asked to leave, or the parties are allowed to, get in other mediators that we do provide them with. There's a list actually over here. We have many mediators, and out of those, you have the option of choosing whoever you want. So, we have another very important aspect, that is that of confidentiality in the mediation process. So when the parties bring in any sort of dispute that they have amongst themselves,
the first thing that not only the center but anyone does over here is that we get the parties to sign a confidentiality agreement. With that confidentiality agreement, what happens is that whatever is produced by the parties who bring in their conflict for resolution over here, or for that matter, if there is some sort of a, you know, if the parties just are apprehensive that whatever we disclose in this mediation process, will that be ever produced in court? So the confidentiality agreement over here assures that whatever is discussed in the mediation, that is in no way reproduced in a court of law as well. So the protection of confidentiality, that remains. It is not produced in court. A senior judge of the Supreme Court once wanted to know the facts, and the mediator, I was part of that, I was a co-mediator, and we went in his chamber and we did ask that if there is something that needs to be discussed, that can be discussed only with the mediator, but the facts cannot be disclosed. So these sort of, as in this in itself, you know, in a way certifies that the process has a level of confidentiality which people would have, you know, somewhat of a inclination towards. And once they have that inclination, they would be more than happy to come into such a process instead of going to court and disclosing everything which might be of a sensitive nature. One of the major issue is that we do not find people going to court because they feel that there is sensitive information that might be given out in court, and that could affect not just the conflict itself, but it might affect the well-being of those people who are bringing the dispute to court. So this is a major concern. And this major concern is what is faced in many business organizations here in Pakistan as well, or anywhere abroad, that they don't want their trade secrets, they don't want their employee-employer bad relationships, if there is any, to be publicly taken to court, and then people could, you know, formulate an opinion that, see, they're not probably good employers, or vice versa, something about the employee as well. So these sort of conflict resolution mechanisms like mediation or conciliation, they really help in face saving as well. So, and nowadays, of course, with the intervention of electronic media and all, these face saving exercises are very important, because people don't take time. They just defame you over on the social media and all the other, you know, sources that are available. So one has to be very cognizant of the fact that confidentiality is maintained. The other part is, sorry to interrupt. There's a question from Sir Rafiq, Registrar of DHS Safa University. Sir, please. Ji. Sir was raising his hand. He has a question. Afghan sahab, I will just request to, because of the quality of video, agar aap thoda sa kahin pe switch to Urdu at well, to zara aasan ho jayega. Because ये जो इस वक्त जो evening का mood होता है, इसमें quality of internet connection is also at times affected. Thank you. नहीं सर, मैं उर्दू में shift हो जाऊँ तो quality of internet, नहीं मैं समझा नहीं. सर इसमें आसानी हो जाती है थोड़ी सी लोगों को, because आप जुमला पूरा कर लेते हैं अगर कहीं पे जो लाइन कट रही होती है टाइम्स. मैं इसलिए सिर्फ उस पॉइंट ऑफ व्यू से बात कर रहा था और कुछ नहीं है. थैंक यू, सॉरी अगर आप यू डोंट लाइक इट. नहीं नहीं सर, मैं उर्दू में बोल लेता हूँ रफीक साहब, इट्स नॉट एन इशू. बट ऑफ कोर्स आई विल आई वाज जस्ट ट्राइंग टू से सम मिक्स एंड मैच, बिकॉज़ वो जी जी मिक्स एंड मैच कर लेता हूँ, ये बेस्ट है. ऑलराइट,
सही है रफीक साहब, मैं आई स्टार्ट नाउ? यस सर, आई एम सॉरी फॉर इंटरफेरिंग, प्लीज गो अहेड, आई जस्ट वाज टोटली एक्साइटेड अबाउट इट. थैंक यू. जी जी. सो एज आई वाज मेंशनिंग अर्लियर दैट see the purpose that a mediator actually takes into account is more to do with the sensitivity of any conflict that is brought into the forum for being resolved. Ab us sensitivity ki ko dekhte hue the basic thing is that if it is brought into a court of law or in front of any other authority, facts, sensitive facts, they all come out. You can't keep them to yourself. इसको मद्देनजर रखते हुए जब मीडिएटर या सालिस जिसे हम उर्दू में बोलते हैं, सालिस की एक यानी जब सालिस बैठ के चीजों के दरमियान सुलह करवाने के लिए आता है तो उसके पास दोनों पार्टीज की वो अथॉरिटी होती है जिसके तहत वो जैसे आप बोलें कि वो चाहते हैं कि दो लोगों के दरमियान जब ये यू नो व्हेन दे आर डिस्कसिंग समथिंग दे शुडंट बी हार्मिंग ईच अदर्स यू नो वेरी प्राइवेट और वेरी इंट्रिकेट सॉर्ट ऑफ डिटेल्स. हाउ दिस इज टेकन इनटू अकाउंट इज व्हेन अ मीडिएटर सिट्स इन बिटवीन टू पार्टीज द मोड यूजली इज बोरोड फ्रॉम द हिप्पोक्रेटिक ओथ दैट डॉक्टर्स यूजली टेक. इसी तरह की मीडिएटर्स की अपनी एक ओथ होती है जिसके तहत जब वो बैठते हैं सुलह कराने के लिए दो लोगों के दरमियान कोई तस्फिया अगर वो करा रहे हो तो उसके अंदर डू नो हार्म का एक बहुत क्लियर कॉन्सेप्ट है. उस कॉन्सेप्ट के हिसाब से मीडिएटर का जो सबसे बड़ा एक रोल होता है वो ये कि वो किसी भी ऐसी बात को हाईलाइट नहीं करता जिससे दोनों पार्टियों के दरमियान जो है वो प्रॉब्लम क्रिएट हो और दोनों पार्टीज अननेसेसरी कॉन्फ्लिक्ट के अंदर जाएं या एक दूसरे के साथ कोई उनकी खलिश जो है वो बढ़े. मीडिएटर उन सारी बातों को जिनका एसेंस ऑफ कॉन्ट्रैक्ट के ऊपर अगर हो या कोई भी चीज जिससे बेसिस वो कॉन्फ्लिक्ट का स्टार्ट हो उससे दूरी इख्तियार करने के लिए वो उन लोगों को उस तरह से नर्चर करता है और बताता है. ये चीज जो है दिस इज audible. जी so, I was just because every as in everything was very quiet so I was like probably my voice is not very audible. Actually, so as I was mentioning ye do no harm is a sort of a concept that is very similar to how the doctor's Hippocratic oath is administered. So mediators do have to take that into account and they propagate everything according to that. Now, once the parties are there and they talk about things that are not relevant to the conflict, mediators do try to steer the parties away from such conversations. So what they do primarily is they try to channelize the conversation in a way that would reach the dispute, the core of the dispute. And how exactly are they to solve that dispute? So they don't let them wander around in stuff that is not even required to be discussed in any way. So ye ek principle hota hai ye mediation ke ethics ke andar jo ke mediation ko linger on karne se bachata hai. Otherwise mediation would be like any other you know like jo aapke sessions ho rahe hote hain court ke andar saalon saal chalte hain. मीडिएटर का जो एक बेसिक बहुत अच्छा रोल जो होता है वो ये कि अगर वो देखे कि कॉन्फ्लिक्ट के अंदर सिर्फ ईगोज इन्वॉल्व हैं और लोग अननेसेसरी तौर पे फॉर एग्जांपल फिगर्स की बात कर रहे हैं, पैसे की बात कर रहे हैं या कोई और चीज की बात करें तो मीडिएटर उनको सजेशंस जो है उनको देने के बजाय कॉन्वर्सेशन को स्टीयर करता है टूवर्ड्स मोर रेलिवेंट सॉर्ट ऑफ थिंग्स दैट आर टू बी सॉल्व्ड. That is one of the basic things that a mediator does. It really helps as well, and it really helps in solving the dispute. All right. So after that, there is a very important sort of
ये जो मीडिएशन के अंदर एक चीज आती है वो होती है सेल्फ डिटर्मिनेशन की. इन अकॉर्डिंग टू सेल्फ डिटर्मिन द प्रिंसिपल ऑफ सेल्फ डिटर्मिनेशन अ मीडिएटर हिमसेल्फ व्हेन ही सिट्स एंड ट्राइज टू ब्रिंग इन पीपल टू सॉल्व देयर डिस्प्यूट तो उसके पास ये यानी ही नीड्स टू अंडरस्टैंड हाउ वेल वर्स्ट इज ही. See, if it is a technical mediator, yes, he will have technical knowledge. But if there are two mediators participating in a mediation, then they would be better suited to understand which mediator would have a better understanding of propagating a solution that both the parties would own. यानी दोनों पार्टीज उसको ओन करेंगी. बाद में वो ये ना कहें कि जी ये तो मीडिएटर ने कहा था कि आप इस सॉल्यूशन पे आए. बिकॉज मीडिएशन का सबसे जो कॉर्नरस्टोन इंपॉर्टेंट है वो ये कि इट इज एक्चुअली द पार्टीज दैट नीड टू ओन द सॉल्यूशन. तो उनके जो एंड में सेटलमेंट अग्रीमेंट होता है वो सेटलमेंट अग्रीमेंट बेसिकली जब कोर्ट में सबमिट होता है बहुत सारे कोर्ट रेफर्ड हमारे पास आते हैं तो उनका जो सेटलमेंट अग्रीमेंट होता है वो कोर्ट में जाके जमा होता है. तो कोर्ट के अंदर जब वो जमा होता है तो उस पे जज जो है वो डिक्री इशू कर देता है यानी दैट इज लाइक अ फाइनल वर्डिक्ट ऑफ द कोर्ट. सो व्हेन इट कम्स टू द फाइनल वर्डिक्ट ऑफ द कोर्ट यू नीड टू अंडरस्टैंड कि उसमें सारी वो चीजें जो कि आपको ये फील कराएं कि जी इट वॉज इम्पॉर्टेंट टू यू नो हैव इट इंक्लूडेड इन द सेटलमेंट अग्रीमेंट वो चीजें होनी चाहिए. तो वो पार्टीज की सेटिस्फेक्शन के लिए मीडिएटर उन चीजों को डालता है. मगर अगर वो देखता है कि कोई चीज ऐसी इंपॉर्टेंट नहीं है मगर पार्टी अननेसेसरीली ऐसी चीज डलवाना चाह रही है जिसमें बाद में कोई लेटर ऑनवर्ड्स कोई कॉन्फ्लिक्ट पैदा हो जिसमें कोई निगोसिएशन पोजिशन उन दोनों की कभी अगर बाद में हो तो उसके अंदर एक इम्बैलेंस पैदा हो तो द मीडिएटर कैन ऑलवेज यू नो रिमूव दैट. एंड इन ऑर्डर टू डिटर्मिन दैट it is only the mediator will you know who will have that self determination in himself ki ji kya main is cheez ko karne ke liye am I the right person to do it. If a mediator feels he is not then mediation ke session start hone se pehle hi ye mediator in writing yahan pe adare mein bhi deta hai aur ye duniya bhar yahi practice hai ki mediator uske andar ye feel karta hai ki I cannot handle this situation because even though if I am a टेक्निकल मीडिएटर मैं कुछ ऐसी चीजों में इस पार्टी के साथ नहीं कर सकता हूं तो उसके बेसिस के ऊपर ही सबमिट्स अ रिटन सॉर्ट ऑफ डॉसिए एंड उसके साथ चीजें जो हैं वो फिर उसके अंदर हम लोग शिफ्ट करते हैं. दूसरा मीडिएटर आता है और उसकी वो ऑफ कोर्स फॉर हिम टू डिटरमिन दैट ही इज ही द राइट पर्सन इन ऑर्डर टू टेक दिस मीडिएशन फॉरवर्ड. इफ ही फील्स दैट देन द मीडिएशन एक्चुअली गोज फॉरवर्ड राइट. I have a few things that we used to, you know, when we used to give mediator trainings, हम लोग इसको बहुत ज़्यादा कराते थे. इसके अंदर अगर for example third parties की intervention हो, बहुत दफ़ा ऐसा होता है कि जब mediation के लिए लोग आते हैं तो उनके साथ third parties होती हैं. जैसे for example कोई आदमी आया वो अपने best friend को भी ले आया, अपने वकील को भी लेके आया, साथ ही साथ कोई अपनी आंटी को उठा के ले आया, कोई अपने अंकल को उठा के ले आया. तो इस तरह की चीजों के अंदर मीडिएटर को मैनेज करना होता है थर्ड पार्टी और थर्ड पार्टी की क्या इंटरवेंशन होगी दैट इज आल्सो समथिंग विच द मीडिएटर नीड्स टू हैव अ वेरी गुड अंडरस्टैंडिंग अबाउट. सो फॉर एग्जांपल अगर एक सालिसी का यानी सालिसी कंडक्ट हो रही है और उसके अंदर मीडिएटर ये देख रहे हैं कि जैसे फॉर एग्जाम्पल पार्टी जो है वो खुद से कुछ डिसाइड करने के लिए यानी एफर्ट ही नहीं करी बट दे आर आस्किंग एनी थर्ड पार्टी उनके साथ कोई अगर अंकल आया हो उनका लॉयर आया हो या कोई भी उसके अंदर द मीडिएटर नीड्स टू मैनेज दिस सिनेरियो इन सच वे दैट द थर्ड पार्टी जिससे कोई चीज रिलेटेड ना हो उसका सबसे मिनिमम इनपुट हो चीजों के बारे में और जिस आदमी का बेसिक ये प्रॉब्लम है ही शुड बी द वन हु वुड बी सजेस्टिंग थिंग्स हु शुड बी द वन हु वुड प्रोपगेट you know whatever solutions he wants to put forth this is to be managed by the mediator himself. So jitni bhi third party intervention hoti hai usko manage karna ye ek art hota hai. This art is usually that of the mediator. He needs to restrict all parties from just jumping into the conversation and rather steering it away in such a way that you know anyone would feel that
रिस्ट्रिक्टिव हो रहा है, चीजें आगे जा नहीं रही हैं। तो ये आपको जो है एक चीज इसके अंदर बड़ी देखनी पड़ती है कि मीडिएटर आपका बेसिकली जो है वो थर्ड पार्टी इंटरवेंशन को मिनिमल रखते हुए जिस आदमी का कॉन्फ्लिक्ट है उससे मैक्सिमम इनपुट ले, उसको मैक्सिमम हिस्सा बनाए ऑफ द प्रोसेस ऑफ मीडिएशन इटसेल्फ। And it shouldn't be others who should be dictating for the person who came to you with the conflict. अब जैसे mediation जब start हो रही होती है तो उसकी कुछ ऐसे phase as in stages होते हैं जिसके through mediation start होती है। मैं आपको थोड़ा सा उसके बारे में explain कर देता हूँ because आजकल क्योंकि this is something which is being widely practiced here in Pakistan as well, although on a very स्मॉल स्केल बट रिस्ट्रिक्टेड टू कॉर्पोरेट एंटिटीज। उसकी आधी ज्यादाओं की जो ट्रेनिंग्स वगैरह थी वो हमारे इदारे ने दी थी, तो हमें ये तो अच्छी तरह से पता था कि लोग ज्यादातर कोर्टों को अवॉइड ही करते हैं, लेबर केसेस हों या इस तरह से बहुत सारी चीज़ों के अंदर, तो वो कोशिश ये करते हैं कि वहीं बैठ के सालिसी करा के मीडिएशन करा के ख़त्म करा दी जाए। तो जब मीडिएशन स्टार्ट होती है तो उसकी एक ओपनिंग स्टेज होती है। ओपनिंग स्टेज के अंदर जैसे मैंने बीच में पहले भी जिक्र किया कि दोनों पार्टीज अपना इंट्रोडक्शन देती हैं, उस इंट्रोडक्शन के अंदर वो अपना इशू जो है वो बताती हैं, उस इशू के अंदर क्या प्रॉब्लम्स उनको फेस हुआ, दे ब्रिंग इन डॉक्यूमेंटेशन, दे ब्रिंग इन थिंग्स रिलेटिंग टू व्हाट हैड इनिशियली कॉज्ड दैट प्रॉब्लम। सो दिस इज लाइक द ओपनिंग फेज ऑफ अ मीडिएशन। ओपनिंग फेज के अंदर पीपल whoever are the two disputants, जो दो लोग आए हैं dispute resolve करने के लिए, वो लोग अपने opening statements के अंदर बताते हैं कि उन्होंने क्या चीज़ फेस किया। अमन जो opening statements होती हैं वो parties बहुत एक raw अंदाज में देती हैं, जिसके अंदर सिर्फ और सिर्फ उनकी अपनी जो as in चीज़ें होती हैं जिसको वो feel करते हैं बताया जाए, सिर्फ उन्हीं को ही वो discuss करते हैं। I mean they don't discuss anything that is relating to you know what can be a possible solution, how things can be resolved. Wo sirf aur sirf us waqt agar ego ka issue hai to ego ko wo leke aayenge, although even if it is not part of the entire conflict that is being faced between the two parties. To aman ideally situation aisi hoti hai jisme dono parties ko jab bithaya jata hai to hum samne bitha ke hi introductory statements dete hain। अमन कभी कभी ऐसा होता है कि पार्टीज बहुत ज़्यादा एग्रीवेट होती हैं और एक दूसरे के साथ ज़रा थोड़ा एक बहुत ही तलख कलामी के तरीके से इंटरेक्शन स्टार्ट हो जाता है। दैट हैज़ टू बी मैनेज बाय द मीडिएटर एज वेल, एंड उसके अंदर मीडिएटर हैज़ टू टेक इनटू अकाउंट के ग्राउंड रूल्स। अमन मीडिएटर एक ओपनिंग स्टेटमेंट शुरू में देता है, उसके अंदर मीडिएटर एक्सप्लेन्स ग्राउंड रूल्स क्या होंगे, किस तरह से क्वेश्चनिंग की जाएगी, कैसे उसके अंदर बार्गेनिंग फेज जब स्टार्ट होगा तो ब्रेकिंग ऑफ द आइस, ब्रेकिंग इम्पास कहलाती है वो स्पेसिफिक स्टेज, कैसे उस पर हम रीच करेंगे, तो क्या किस तरीके से आप दोनों ने सोचना है चीज के बारे में, उसकी एक तरह से नर्चरिंग करता है मीडिएटर। तो जब इंट्रोडक्टरी स्टेटमेंट्स अमन दिए जा रहे होते हैं, अगर पार्टी बहुत ज्यादा एग्रीवेट हो रही हो, बिल्कुल सुन ना रही हो मीडिएटर की बात, तो अमन मीडिएटर उनके सेपरेट एज एन प्राइवेट कॉकसिस करता है, यानी अलग अलग दोनों के साथ बैठ के उनके स्टेटमेंट्स लेता है, फिर उनको वापस बुलाया जाता है ताकि वो एक जॉइंट स्टेटमेंट दें। जॉइंट स्टेटमेंट हमेशा ली जाती है, चाहे पार्टीज जितना भी लड़ें, जितना भी शोर मचाएं, जॉइंट स्टेटमेंट्स के बगैर जो है वो मीडिएशन का कभी भी जो है वो इम्पैक्ट नहीं होता है। बिकॉज जब तक के पार्टीज को पता ना चले कि अगले ने क्या चीज़ फेस की है, देन इट्स ऑफ नो यूज। सो वंस दिस स्टेज इज कम्प्लीटेड, उसके बाद होता यह है कि जो पार्टीज होती हैं वो आपके साथ एज इन दे गो इंडिविजुअली विथ यू, अगर उनका कोई एक तरह से ज़्यादा कॉन्फ्लिक्ट रिलेटेड अप्रोच हो, आप उनसे स्टेटमेंट्स लेते हैं दोनों से, वो स्टेटमेंट्स फिर आप लेके आते हैं, फिर आप उसको समराइज करते हैं दूसरी पार्टी के सामने, फिर दूसरी वाली के साथ जाते हैं प्राइवेट फोकस करते हैं, फिर वापस आते हैं और फिर समराइज करते हैं। ये समराइज जो आप करते हैं ये करते हैं दोनों पार्टीज के सामने, व्हाई, बिकॉज दे शुड हैव एन अंडरस्टैंडिंग कि मीडिएटर ने कितना समझा है आपकी, यानी उन दोनों की बात को। जब मीडिएटर ये एक्सप्लेन कर देता है, फिर दोनों पार्टीज को बोला जाता है कि अगर आपका कोई ज्वाइंट स्टेटमेंट है तो आप दोनों के सामने दें,
ताकि कोई ऐसी चीज जो है वो रह ना जाए जो लेटर ऑनवर्ड्स इम्पॉर्टेंट हो और सेटलमेंट अग्रीमेंट के अंदर फिर ओमिट हो जाए। इसके बाद फिर आपके जो प्राइवेट सेशंस हो जाते हैं तो एक दूसरे प्राइवेट सेशन भी होते हैं, मगर उसके अंदर हम लोग थोड़ा डिटेल में जाते हैं। उसमें होता यह है कि उसकी एक्सप्लोरेशन फेज होती है। एक्सप्लोरेशन फेज के अंदर जो है वो मीडिएटर जो है उसका उसको ये बोला जाता है कि मेरे कुछ ऐसे एरियाज थे जिसके ऊपर आई वांटेड द रेजोल्यूशन ऑफ माय डिस्प्यूट बट द अदर पार्टी फॉर सम रीजन ओमिटेड टू कम एंड हैव अ वर्ड या यू नो ही थ्रेटन्ड मी दैट ही गो टू कोर्ट ओवर दैट। दीज स्पेसिफिक जो चीजें जो बताई जाती हैं लोगों को जो दो लोग डिस्प्यूट में होते हैं इनको बोला जाता है उनका एजेंडाज जो होते हैं the agenda item usually covers what exactly are the things that the parties wanted to discuss, unka kya interest tha us agenda ke andar, kya the us conflict ke piche, inka agar kisi cheez pe koi baat cheet hui aur baat cheet hone baad koi ek tarah se deadlock aaya to us deadlock ke piche actually kya reason thi, what was actually the interest that lied behind this entire scenario that happened. तो interest को अमन excavate करने के लिए exploration phase होती है mediation के अंदर। उस exploration phase के अंदर जो है वो आप उनको इस चीज से जरा उनके उनके साथ एक आप बैठ के session करते हैं जिसके अंदर you need to put it in their head that conflict जो है वो basically जो आप बता रहे हैं सिर्फ उस तक restricted नहीं है। conflict actually बहुत एक बेसिक बात का है। आप लोग निटी ग्रिटीज में जा रहे हैं, उस निटी ग्रिटीज में जाने से आपका कॉन्फ्लिक्ट रिजॉल्व नहीं होगा। कॉन्फ्लिक्ट रिजॉल्व होने के लिए आपको एक बेसिक अप्रोच रखनी है। उस बेसिक अप्रोच को आपने जो है वो इस तरह से लेके चलना है कि जैसे यानी कोई आदमी अगर आपसे डिस्कस करता है कि मेरा ये प्रॉब्लम हुआ है, आप सिर्फ उस तक रहें। अब उसके मामू ने क्या बात बोली या उसके लॉयर ने क्या बात बोली, जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर वो एम्प्लॉयर है कोई सीनियर मैनेजर ने क्या बात बोली, आप उसके अंदर डाइग्रेस मत करें। कीप इट टू द वेरी स्पेसिफिक पॉइंट दैट नीड्स टू बी डिस्कस्ड। ये चीज जो होती है ये मीडिएटर की एक्सप्लोरेशन फेज के अंदर क्वेश्चनिंग होती है। इनकी बड़ी क्वेश्चनिंग टेक्निक्स होती हैं जो ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम हमने भी सिंगापुर से जाके सीखी, आए इधर लोगों को भी सिखाया, बट द वर्ल्ड हैज गॉन लीप्स एंड बाउंड अहेड ऑफ पाकिस्तान एट दिस पॉइंट इन टाइम। हम लोगों का तो बहुत बेसिक तरीके से ही होता है बजाते खुद हम लोगों का भी कि उसमें क्वेश्चन क्या करें, किस तरह से चीज को एस्केवेट करें, नहीं होता है, बात अमन क्लियर नहीं हो पाती है, लोग सोल्यूशन पे पहुंच जाते हैं क्योंकि आप उनके साथ यू कंटिन्यूसली वर्क विद देम, बट आउटसाइड देयर आर दिस हैज बिकम अ वेरी टेक्निकल सॉर्ट ऑफ अ फील्ड एज वेल। इसके अंदर काफी सारी क्वेश्चनिंग टेक्निक वो साइकोलॉजिकल एस्पेक्ट्स जो है वो सिखाए जाते हैं और बहुत डिटेल के अंदर इस चीज को अब प्रैक्टिस भी किया जाता है। अमन होता यह है कि जब कोई पार्टीज अपने चीजों को एक्सप्लेन करती है तो देर इज ऑलवेज एन अंडरलाइंग फैक्टर। वो अंडरलाइंग फैक्टर जो है अमन लोग कॉन्फ्लिक्ट जब पैदा होता है उसके अंदर नहीं आते, वो ऑन द फेस ऑफ इट जो चीज आती है वो उसके ऊपर डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। अमूमन इस तरह की चीज जब आती है तो जो यानी व्हाटएवर यू नो एरियाज दैट यू वुड हैव अकॉर्डिंग टू व्हिच अ सॉल्यूशन कैन बी रीच्ड, इट इज नॉट रीच्ड बिकॉज पीपल देन कंप्लीटली गो इनटू अ डिफरेंट टेंजेंट। दे स्पीक अबाउट थिंग्स दैट आर नॉट रिक्वायर्ड, दे गो एंड दे डिस्कस थिंग्स विद यू दैट यूजली हैज एब्सोल्युटली नो बियरिंग अपॉन द कॉन्फ्लिक्ट दैट इज ब्रॉट इन फ्रंट ऑफ अ मीडिएटर। उससे होता क्या, उससे टाइम वेस्ट भी होता है, लोगों का बजाते खुद जो अटेंशन होता है वो उस तरफ जाता नहीं है, इट गेट्स डाइवर्टेड इनटू अ कंप्लीटली डिफरेंट एरिया ऑल टुगेदर। सो द मीडिएटर व्हाट ही डज इज ही ब्रिंग्स इन ऑल दीज डिफरेंट सॉर्ट ऑफ थिंग्स एंड ही देन कोलेट्स देम, इन सब चीजों को वो एक साथ लाके यू नो ही बंडल्स इट अप एंड देन ही कीप्स इट इन फ्रंट ऑफ द पीपल हु हैव द डिस्प्यूट्स। उन डिस्प्यूट्स के अंदर फिर वो कहता है कि जी ये आपकी बेसिक चीजें हैं जिसपे डिस्प्यूट खड़ा हुआ था and this can be easily resolved,
एंड वॉट ही डज इज, जैसे मैंने आपको पहले बताया था, पावर इम्बेलेंस जो दो पार्टियों के दरमियान होता है, अमन उसकी वजह से ईगोज बहुत ज्यादा एट वर्क आते हैं. लोगों का एक एक मेंटेलिटी आती है कि भाई इसने जो है स्टार्ट किया था, मैं रिवेंजफुल इस वजह से हूँ क्योंकि इसने बात बोली है, इसने कही. तो मीडिएटर नीड्स टू यू नो एड्रेस दैट. ही वर्क्स ऑन डिफरेंट सॉर्ट ऑफ एस्पेक्ट्स दैट आर यू नो कंबाइंड विद वन स्पेसिफिक जो कॉन्फ्लिक्ट है, मगर उसके अंदर और बहुत सारी ऐसी चीजें आ रही होती हैं जो मीडिएटर को साथ में देखनी होती है, जिसके तहत वो अगर कोई चीज बताता है तो ही कैन एक्चुअली टेक इट फॉरवर्ड यूजिंग दोज स्पेसिफिक थिंग्स. उसके बाद फिर होता यह है कि जैसे एजेंडा आइटम सेट होते हैं, आपको इंटरेस्ट का पता चलता है पार्टीज के, आप उनको लेके चलते हैं टूवर्ड्स अ बार्गेनिंग फेज. नाउ इन अ बार्गेनिंग फेज व्हाट हैपेंस इज दैट इन द कॉन्फ्लिक्ट एंड टू गेट अ विन-विन सिचुएशन, both parties have to let go of something and of course has to grasp something. ab letting go jo hai wo aman hota hai is tarah se ki dono party ki taraf se aapko ek ek yani aapko ek nirnay karna hota hai bata ke if you let go of this at this point in time there would be something better that you might gain out of it. jaise opportunity cost hoti hai, yani aap har cheez ki ek opportunity cost lete hain ki ji agar main ye is waqt ye na karta aur shayad koi aur cheez kar leta so probably my opportunity cost of doing that thing would be better than you know for example participating in this. so the mediator needs to you know go into these sort of debates with the person. ab uske andar hota ye hai ki aap what if questioning karte hain. what if questioning is mediator unke sath ek exercise karata hai jisse possible area jo hote hain उसकी डिफरेंट रेडिंग होती है, द रेड एरिया, द ग्रे एरिया एंड द ग्रीन एरिया. सो नाउ फॉर एग्जांपल अ मीडिएटर ही गोज इनटू अ सॉर्ट ऑफ अ डिबेट विद वन ऑफ द पार्टीज और वो उनके साथ डिस्कस करे कि जी आपने अगर कोई यानी इफ यू फेस सम सॉर्ट ऑफ अ प्रॉब्लम, डिड दैट प्रॉब्लम क्रिएट दिस बिग एन इशू दैट यू हैड टू यू नो गो एंड फॉर एग्जाम्पल file a case against party A, yeah, go to police and complain about him, yeah, for example lodge some sort of a strike in your factory against your employer. wo what if question se jo hai wo ehsaas dilana jo hota hai na, ye mediator karta hai. jab usko ye lage ki koi ek party completely ek hi taraf soch rahi hai, unreasonable ho rahi hai and does not want to think otherwise. so these are the what if questioning and what if questioning jo hai ye bargaining phase ke andar shuru mein bilkul karaya jata hai. bargaining phase ke andar hi private caucuses kiye jate hain. un private caucuses ke andar jaise dono parties ko alag karke aap jate hain aur jo intricate details hoti hain jo ki aap introductory phase mein nahi poochte wo ab aap poochte hain. but अब जब आप प्राइवेट कॉकस करते हैं दोनों पार्टीज टू द कॉन्फ्लिक्ट के साथ, उनके अंदर फिर आप ग्रेटर डिटेल में पूछते हैं सवालात. वो सवालात होते हैं बेसिकली उन नीड्स एंड वांट्स होती हैं उनके इंटरेस्ट के साथ अलाइन करके आप पूछते हैं कि भाई आपको चाहिए क्या, अच्छा आप चाहिए तो इसके हासिल होने से क्या चीज आप गेन करेंगे. वो आदमी अगर आपके पास फॉर एग्जाम्पल काम करता रहे या उसके साथ आप इंटरेक्ट रहे, so how will it the organization or how will it help you over the period of time. aur agar employee hai to aap usse ye puche ki bhai aapko idhar kaam karne se mil rahi hai cheeze, i mean aap apna pet paal rahe ho, bahut sari aur cheeze kar rahe hain, kya aapke sath koi yani koi aisa benefit jo ki aap for example is idare ke sath munsalik rehte hue na reap kar sake, shayad aapko koi aisi aap yani is idare ki wajah se aapko koi loss ho raha ho. so these are the deep questions that usually the mediator goes into aur wo karne ke baad jo mediator dusri of course he conducts these private detailed sessions with both the parties, the private caucuses. bargaining phase ke andar wo dono parties ki limit of jo flexibility in a solution hai usko explore karta hai ki what are the specific limits that the parties have and what can they go up to. aman hota ye hai ki parties jo hain wo rigid hoti hain, zyada tar wo kehti hain ki ji hum zyada nahi
चाहेंगे कि किसी सूरत में बोलें कि हम ये भी कर सकते हैं. होता ये है कि द मोमेंट दैट स्टार्ट्स द मीडिएटर नीड्स टू देन गिव देम एग्जांपल्स, वो चीज़ें बताना, वो चीज़ें करना, वो उस तरीके से उनको यानी समझाते हैं जिसके तहत देर इज़ अ बेटर अंडरस्टैंडिंग. और वो यानी जैसी उनके पास एक आप समझ लेंगे कोई एक राह नज़र आती है कि दोनों पार्टीज कितने हद तक समझने के लिए तैयार हैं और चीज़ को आगे ले जाने के लिए तैयार है, मीडिएटर वहीं से ही चीज़ों को पिक करके अपने एजेंडा आइटम जो लिखे होते हैं उसके साथ वो नोट डाउन कर लेता है और उन्हीं एजेंडा आइटम्स को फिर आगे ले जाने पे जब ज्वाइंट सेशन वापस होता है इस सेकंड प्राइवेट सेशन के बाद, उस ज्वाइंट सेशन में दोनों पार्टीज के सामने रखा जाता है ताकि उसके अंदर फिर दोनों पार्टीज जो हैं वो यानी दे कैन हैव अ बिट ऑफ एन अंडरस्टैंडिंग कि किस तरह से सॉल्यूशन की तरफ जाना है, सेटलमेंट अग्रीमेंट क्या चीज डालनी है. आई थिंक समवन हैज जस्ट डन दिस. सर मिन्हास इज अ क्वेश्चन. जी जी यस सर. वो माइक म्यूट है तो माइक. जी अस्सलाम वालेकुम. थोड़ा सा मुझे खुद भी रहनुमाई थोड़ी कर दे, मेरे बच्चे भी सुन रहे हैं. मेरा एक छोटा सा एक दिमाग में ख्याल आ रहा था कि लिटिगेशन तो हमें समझ में आता है कि दैट्स अ वे ऑफ लाइक यू नो टेकिंग एन इश्यू टू द कोर्ट जहां पे जज उसको फैसला करेगा कि हु इज राइट एंड हु इज रॉन्ग. एब्सोल्युटली. एंड बिसाइड्स द लिटिगेशन ऑफ कोर्स वी हैव टू अदर अल्टरनेटिव डिस्प्यूट रेजोल्यूशन मेथड्स. वन इज द आर्बिट्रेशन, अनदर द मीडिएशन ऑन व्हिच यू आर टॉकिंग एट द मोमेंट. यस. आर्बिट्रेशन के मुतालिक आपने कहा कि कॉन्फिडेंशियलिटी इसके अंदर भी होती है, मीडिएशन में भी कॉन्फिडेंशियलिटी होती है. हाउएवर द आर्बिट्रेशन जो है वो दैट रिमेंस बाइंडिंग एज वेल. जी व्हेन इट कम्स टू द बाइंडिंग आर्बिट्रेशन के लिहाज से तो व्हाट्स द हेयरलाइन डिफरेंस बिटवीन लिटिगेशन एंड आर्बिट्रेशन वन. एंड माय सेकंड क्वेश्चन फॉर द स्टूडेंट्स सेक इज दैट सिंस दे विल बी इंशाल्लाह गोइंग टू द डिफरेंट इंडस्ट्रीज इंस्टीट्यूशंस आफ्टर देयर डिग्री तो उनको एक अच्छी ट्रेनिंग दे के हम भेजना चाह रहे हैं कि वो जब उस जाएंगे उस किसी भी इंस्टीट्यूशन के अंदर तो दे शुड बी लाइक मैनेजरियल पोजीशन वो मीडिएशन एटलीस्ट करवा सके. तो वो कौन से फोरम्स हैं कि जहाँ पे हम बच्चों को अपने इंटर्नशिप्स करवा दें या उनको कोई स्पेशल कोर्स शॉर्ट कोर्सेज वगैरह चलवा दें अपनी यूनिवर्सिटी के अंदर. कौन उसको लुक आफ्टर कर सकता है? कैन यू हेल्प अस इन दिस? So that when they go into the institutions and the market or the institution or wherever they go, right, they have a fair idea about the mediation also, to which the bosses are always remain worried. जो बड़े bosses हैं जो उनकी industries हैं वो कहते हैं mediation करवा दो, बाहर ही बाहर कुछ करवा दो, मैंने court में नहीं जाना. जी बिल्कुल सही कह रहे हैं. ये दो चीजें हैं, मुझे एक litigation plus arbitration और जहां binding दोनों में आए तो उसका hairline difference. एंड सेकेंड इज कि हम कैसे बच्चों को ट्रेन करके भेजें जिसमें हम जैसे मैंने कहा कि हम कोई इंटर्नशिप ऑफर कर सकें या कौन से फोरम्स हैं जहां बच्चों को हम भेजें. वी कैन अफोर्ड ऑल्सो के ब्रिलियंट बच्चों को भेजें ताकि जब हमारे सुफा के बच्चे जाएं तो वो यूनिवर्सिटी का नाम तो रोशन हो गई होगा, वो खुद भी अच्छी जगह पे जाएंगे. तो ये दो चीजें कैंडी. सॉरी आई लिंक बिटवीन आई लिसन टू योर आंसर व्हाइल मूविंग टुवर्ड्स माय कार. आपका आखिरी वाले सवाल को पहले ले लेता हूँ, फिर दूसरे वाला जो है अगर उसके लिए आप अगर तशरीफ ले भी जाते हैं गाड़ी में आप फिर सुनते रहिएगा जी. थैंक यू. पहली चीज तो ये कि मीडिएशन का अब जब से एक्ट आया है तो ट्रेनिंग्स वगैरह तो यहाँ पे ही होती हैं जी. नेशनल सेंटर पे भी हम लोग करते हैं, हमारे लाहौर वाले सेंटर है वहाँ पे भी हम लोग कराते हैं और कुछ इदारे बने हैं जैसे जुडिशियल एकेडमी है वहाँ से भी होती है. जैसे जुडिशियल एकेडमी में मैं खुद जाके ट्रेनिंग्स करा रहा था मगर वहाँ जजेस
और लॉ ऑफिसर्स के लिए ज्यादातर होता है, और कुछ आर्म फोर्सेस के रिटायर्ड ऑफिसर्स भी वहीं आके करते हैं. अब जैसे वगैरह के लिए वो तो हम लोग ही यहीं से कराते हैं जी. हमारे टोटल 6 पैनल पे मास्टर ट्रेनर जो कि ट्रेनिंग्स वगैरह. अच्छा मिन्ना साहब, एक जो हो गई है जो ट्रेंड बहुत ज्यादा है वो ये कि जो बच्चे करके आते हैं चले वो तो आई मीन दे डू इट देमसेल्फ, बट नाउ इट इज लॉट ऑफ दीज ऑर्गेनाइजेशंस हैव टेकन आवर सर्विसेज फॉर इम्पार्टिंग दिस मीडियम ट्रेनिंग टू देयर करंट एम्प्लॉइज एज वेल. उसमें थोड़े सीनियर लेवल मैनेजर को ये करवाते हैं ट्रेनिंग, और उससे ये जो लेबर रिलेटेड डिस्प्यूट है इसमें बहुत फायदा हो जाता है. रिलेटेड डिस्प्यूट के अंदर वो लोग के थ्रू ही सॉल्व कराने को प्रेफर करते हैं, बिकॉज आपको पता लेबर कोर्स की हाल पाकिस्तान के अंदर बहुत बुरी है इस वक्त, यानी बहुत ज्यादा हालत खराब है. इस तरह से आपके सिटी वगैरह वहां जब जाते हैं तो लिटरली हालत काफी खराब भी होती है. तो लोग आजकल ये तो प्रेफर करते हैं कि जी मीडिया, हमारे पास एक्रेडिटेड कोर्सेज हैं जो कि हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट से एक्रेडिटेड हुए थे. वो तो हमारे जब वालिद साहब आए थे उस जमाने में उन्होंने ही करवा लिए, बिकॉज ही वॉज फ्रॉम द सेम फ्रेटर्निटी, तो उनको वो आसानी हुई थी और वो स्टार्ट भी उन्हीं की वजह से ही ये इदारा हुआ था. तो वो चीज अल्लाह का शुक्र है अभी तक हमारे पास है, एंड वी आर स्लोली एंड स्टेडली उसको तो हम करते रहते हैं. स्टूडेंट्स के लिए हमने बकाई की और हमदर्द के कुछ बच्चों का हमने ये कोर्सेज कराए थे. हमदर्द में तो खैर मैं लॉ के जो अंदर है वहाँ तो हम रेगुलरली वी डू मीडिएशन कोर्सेज, तो उस तो कोर्स का हिस्सा एक बनाया हुआ था. अच्छा जी, ये तो हो गई बेसिकली जो कि आपके पास वेन्यूज मौजूद हैं मीडिएशन की ट्रेनिंग इम्पार्ट करने के लिए. मगर इसके साथ साथ जो कॉर्पोरेट सेक्टर है वो तो बजाते खुद बहुत सारे बच्चों को यानी जब वो आते हैं तो उनका वो जो मैनेजमेंट ट्रेनिंग का जो पार्ट होता है उसके अंदर ये बेसिक कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन का आजकल हर कोई कराता है. जी बिल्कुल, तो ये है वैसे तो है. मैं डिटेल्स आपके साथ तो मैं तहसीन साहिबा के थ्रू आपके सामने पेश करवा दूंगा जी. आप उसको फिर जरा थोड़ा सा नजरसानी कीजिएगा, देखिएगा आपको. अच्छा जी, दूसरी अब आपका जो सवाल था कि डिफरेंसेस बिटवीन आर्बिट्रेशन एंड लिटिगेशन एंड मीडिएशन को भी मैं इंक्लूड कर लेता हूँ कि इनकी इम्प्लीमेंटेशन का क्या है. अच्छा जी, आर्बिट्रेशन जो 1940 के एक्ट के तहत जब आया तो उसके अंदर फर्क सिर्फ इतना था कि व्हेन इट वाज ओरिजिनली इंट्रोड्यूस्ड आर्बिट्रेशन वाज कंसिडर्ड टू बी अ क्विक प्रोसेस फॉर डिस्पोजल ऑफ डिस्प्यूट्स. अनफॉर्चुनेटली उसके अंदर 26A का एक प्रोविजन डाल दिया गया आर्बिट्रेशन एक्ट के अंदर, जिसके तहत आर्बिट्रेटर्स को पूरी रीजनिंग बयान करने का बोल दिया गया कि जी आप सारी रीजन बयान कीजिए, वो रीजनिंग बयान करने के बाद आप अपना अवार्ड अनाउंस करेंगे. नाउ दैट इन इटसेल्फ वाज अ वेरी कम्बसम सॉर्ट ऑफ अ थिंग मिना साहब. अब आर्बिट्रेटर अपना अवार्ड लिखता है, फिर अवार्ड के बाद वो सारी रीजनिंग देता है जो कि एक जज को नहीं जरूरत होती है, क्योंकि लॉयर सारा प्रेजेंट करते हैं और उनका जजमेंट जो है उनमें से चीजें उठा के एक्सर्प्ट्स इसके भी और उसके भी, और फिर वो अपने एक फाइनल जजमेंट वो दे देते हैं. इम्प्लीमेंटेशन जो लिटिगेशन की है वो तो आपको पता है कोर्ट का फैसला है, वो तो इवन द प्रेसिडेंट और द प्राइम मिनिस्टर कैन नॉट गो अगेंस्ट इट. आर्बिट्रेशन का जो है वो जब तक कि वो अवार्ड जो है डिक्री ऑफ द कोर्ट नहीं बनती तब तक तो वो इम्प्लीमेंट नहीं हो सकता. तो आर्बिट्रेशन के लिए जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप एक आर्बिट्रेटर है सोल आर्बिट्रेटर, तो वो फिर उसके अंदर यानी जैसे उसका अवार्ड आया वो जाके कोर्ट में प्रेजेंट हुआ और उसकी डायरेक्ट इम्प्लीमेंटेशन हो जाती है, यानी इट डजंट टेक दैट मच ऑफ अ टाइम. बट इन इटसेल्फ आर्बिट्रेशन भी अब बहुत लॉन्ग ड्रॉन हो गया है, क्योंकि उसके अंदर सारी आपकी जैसे एविडेंस की जितनी भी प्रोसीजर है वो सब चलते हैं अब आर्बिट्रेशन के अंदर. तो यानी अगर कोर्ट में आप समझ लें साल दो साल है, तो हमारे पास कुछ आर्बिट्रेशन भी साल से कम में नहीं खत्म हुए अब. अच्छा, जी तो ये जहां तक ये बात इम्प्लीमेंटेशन की, तो इन दोनों की तो कोर्ट के जरिए हो ही जाती है बिकॉज दोनों का लेजिस्लेशन मौजूद है. प्रॉब्लम है मीडिएशन के अंदर. मीडिएशन का टोटल टाइम पीरियड जो है वो एक दिन या दो दिन होता है, इससे ज्यादा नहीं. एक दिन या दो दिन के अंदर ये मिनासब खत्म हो जाती है और सेटलमेंट रीच हो जाता है. प्रॉब्लम सिर्फ आती है इम्प्लीमेंटेशन की. 2017 में ये हमारे यहीं से लॉबी होके जो ये एक्ट आया था अल्टरनेट डिस्प्यूट रेजोल्यूशन एक्ट, ADR एक्ट कहलाता है, ये सिर्फ और सिर्फ रिस्ट्रिक्ट हो गया इस्लामाबाद के लिए, क्योंकि वाहिद नेशनल असेंबली में हम लोगों ने प्रेजेंट, उस जमाने में जाहिद हामिद साहब होते थे जो मिनिस्टर लॉ के थे, उनके थ्रू लॉबी करवा के हम लोगों ने इसको इंक्लूड करवाया था.
अब सिर्फ इस्लामाबाद के अंदर तो है कि आप पहले आर्बिट्रेशन सॉरी मीडिएशन करें, मीडिएशन के बाद आप जाइए लिटिगेशन के अंदर, और जो लोग मीडिएशन में नहीं जाएंगे उनको 5 लाख रुपए का फाइन लगता है। अच्छा जी, तो सिर्फ इम्प्लीमेंटेशन के लिए सिर्फ ये एक चीज वहां के लिए। अनफॉर्चुनेटली जितने भी सूबाई असेंबली थे उसमें से सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा ने कुछ अर्सा पहले तक के इस पे काम किया, उनकी हमारे साथ अच्छी इस पे बड़ी अच्छी बातचीत भी रही, मगर उन्होंने भी इम्प्लीमेंट नहीं किया बिकॉज वो फिर और बहुत सारी चीजों में लग गए 2018 के बाद, आपको पता ही होगा। तो ये इम्प्लीमेंटेशन का बस ये है जी एक चीज जो कि बहुत ज्यादा इसमें अभी प्रॉब्लम आता है मीडिएशन के अंदर। मगर यहाँ पे कराची हाईकोर्ट जो है उसके अंदर मुनीब अख्तर साहब का एक जजमेंट है जिसके अंदर उन्होंने भी बोला कि मिनिमम 5 लाख रुपए का फाइन लगना चाहिए हर उस आदमी में जो कोशिश करके मीडिएशन से दूर भागता है। तो दिस इज अ डिटरिंग इफेक्ट उन लोगों के लिए जो मीडिएशन से भागना चाहते हैं। आई होप के जी ये मैंने बहुत ही एक सक्सिंक्ट अंदाज में सारा आई एक्सप्लेन्ड एवरीथिंग, आई होप इट वाज सफिशिएंट। मेरे ख्याल से मिनास साहब चले गए, गाड़ी की तरफ जा रहे थे। Afnan, we'll have like the last 10 minutes and then we'll take the questions from the audience. मैं तो बस सिर्फ एक ही चीज बताना चाहता हूँ, zone of possible agreement. Other than that, it's almost as in it's a huge topic. But जो चीजें जैसे लोगों को कभी भी काम आ सकती हैं, मैं तो सारा वही कवर कर रहा था। be it mediation, conciliation या conflict resolution mechanism के लिए कोई बैठ के अगर उसको he tries to negotiate upon, मैं वो जो common चीज़ें उसको ज़्यादा discuss कर रहा था ताकि it should just be fruitful for all these 18 or 17 participants who are all here. अच्छा इसके अंदर एक चीज़ जो है वो zone of possible agreement कहलाती है। अच्छा zone of possible agreement जो होती है वो होता है कि जैसे सेटलमेंट जो सेलर हो या बायर हो या जो आदमी एम्प्लॉयर हो या एम्प्लॉई हो, उन दोनों की लिमिट्स, उनकी सेटलमेंट करने की लिमिट, उसके लिए एक बहुत एक यानी आप कभी इंटरनेट पे आप लोग भी अगर सर्च करें तो एक चीज कहलाती है बांटना और एक चीज कहलाती है वाटना, BATNA ऑल इन कैपिटल और WATNA ऑल इन कैपिटल। अच्छा बांटना और वाटना जो है जी दैट इज समथिंग, ये सिर्फ मीडिएशन तक नहीं, ये हमें अगर अपनी हम डेली लाइफ में भी अगर हम इसको इम्प्लीमेंट करें तो दीज आर एक्सेलेंट कॉन्सेप्ट्स। बांटना मींस दैट इट इज एक्चुअली द बेस्ट अल्टरनेट टू अ नेगोशिएटेड अग्रीमेंट और टू अ नेगोशिएटेड सॉल्यूशन। तो उसके अंदर वो आप ए को एस से कर लें या एस को ए कर लें, डजंट, बट वो बांटना जो है बजाते खुद ये होता है, आप खुद ये सोचें कि अगर फॉर एग्जांपल मीडिएटर हमसे कोई सॉल्यूशन के बारे में बात कर रहा है तो मेरे पास जो बेस्ट अल्टरनेट है किसी भी नेगोशिएटेड सॉल्यूशन का, यानी जो मैं इस आदमी के साथ जिसके साथ मेरा कॉन्फ्लिक्ट है इसके साथ बैठ के निगोशिएट करूँ, क्या यही मेरे पास बेस्ट सॉल्यूशन अवेलेबल है, या क्या मैं अगर इसके साथ आज यहां बैठ के नहीं जाता और कोर्ट जाता हूं फॉर एग्जांपल, तो क्या वो मेरे पास एक बेस्ट पॉसिबल सॉल्यूशन रहेगा। ये एक तरह से एक्सरसाइज होती है जिससे इंसान ये सीखता है कि क्या मुझे इससे कोई फायदा होगा आज इस मीडिएशन के उसके अंदर बैठने से, या बेहतर है कि मैं इसको आई कैन प्रॉब्ली गो एंड एक्सरसाइज सम अदर ऑप्शन, गो इन टू अनदर वेन्यू, इस तरह की चीज के अंदर। इसी तरह से वाटना होता है, इट इज द वर्स्ट ऑल्टरनेट। उसके अंदर आप ये देखते हैं क्या ये चीज अगर मैं छोड़ूं और अगर मैं कोर्ट के सिस्टम में जाऊं या कोई और चीज को मैं इम्प्लीमेंट कराऊं तो वो फिर मेरे पास जो है क्या दैट वुड बी द वर्स्ट पॉसिबल सॉल्यूशन दैट आई वुड रीच अपॉन। यानी बांटना एंड वाटना दोनों चीजों के अंदर ये सोचने पे मजबूर करता है एक आदमी को जो कि कॉन्फ्लिक्ट कोई भी आपके सामने लेके आए, क्या मैं आज ये अगर मीडिएशन के सेशन में बैठा हूं तो क्या ये मुझे फायदा देगी, या मैं अगर इसको ऑप्ट करता हूं तो क्या कहीं ये मेरी वर्स्ट तरीन सिनेरियो तो नहीं होगा और आई वुड बी बेटर सूटेड के भाई मैं वो यानी दूसरे ऑप्शन की तरफ जाऊं। तो बांटना एंड वाटना टेस्ट आर समथिंग दैट अ मीडिएटर डज
with majority of his जो भी उनके जैसे लोग होते हैं जो आते हैं अपना कॉन्फ्लिक्ट लेके, तो उनके दरमियान ये बांटना और वाटना टेस्ट वो जरूर करवाते हैं, और उसी के बेसिस के ऊपर जो है these were the two things that I really wanted to cover. अब वो ये था कि जी एक ये बांटना और उसके साथ साथ बांटना, these were the two things that I really wanted to cover. Because this was important, और इसी से ही ज़्यादातर आपको एक understanding develop होती है कि किस तरीके से mediator एक conflict की situation से बाहर निकाल के आपको बताने की कोशिश कर रहा होता है कि किस तरह से आपने अपना possible solution जो reach करना है वो किस तरीके से होगा. So in crux, this was what I really wanted to discuss about. But there are a lot of other things as well जो कि इसके अंदर जैसे positive negotiation, हमारी principal negotiations, and there are a lot of other things that are included into this vast field of mediation. मगर सारा मैं अगर करता रहा तो काफी ज़्यादा time. Actually, students have like whatever like Bartna, and we have already covered this principles as well. Power of negotiation and culture, that personality, how it affects it. So majority of the topics we are also able to cover in our course as well. I hope students have learned from this. Should we take the question answer session? Gigi, please. So the floor is open. If you have any questions, please ask from the students. We have Ms. Saima Sardar as well along with us. She's a faculty member. Previously, we were having Dr. Minhas, Pro Vice Chancellor, and Sir Rafiq, Registrar of the University. Where is Rafiq, sir? Completely vanished. He has left the meeting. So any questions from the class? Yes, Arsalan. Yes, ma'am. There are no such questions, and it was really informative. I just heard, sir, in our live session when we had it with HR those. So yes, it just made it that recap a bit more fresh, and the things were yes more prominent and clear, and new hairstyle of Sir Afnan is good. The new what? Hairstyle, sir, hairstyle. अरे मैं तो भाई बाल नहीं कटवाए हुए, मेरे इतने लंबे छोड़े थे. सर नहीं, उस वक्त थोड़ा आपको हो रहा था ऑडिटोरियम में बालों का, अब आपके बाल स्टेबल आता था. हाँ वो उधर मुंह पे बहुत आ रहे थे. ऑल राइट, एनी अदर क्वेश्चंस और फीडबैक फॉर द सेशन फ्रॉम द ऑडियंस? मिस, आई हैव अ क्वेश्चन. यस फरा. Mr. Afnan, as he said that mediation lasts up to 2 days, so is it even practical that parties reach an agreement within 2 days? And same for arbitration, that how can within a period of 1 year can the dispute solve like within that long period of time? So these are my questions. Yeah, as far as mediation is concerned, usually it is resolved in a day. But if it is something relating to a huge amount and there are governments involved in it, then it takes approximately 2 days. But that is the maximum time period. Mediation usually does not take more than a few hours. Because what we do is we try to follow the CEDAR model, which is known as the CEDAR UK model. In the CEDAR UK model, we usually sit with the disputants and we try to iron out all the differences in a day. We do all these private caucuses, the joint meetings and everything in a day, and we try to solve it the very same day. We don't linger it on to the other day. And as far as the arbitration itself is concerned, arbitration used to be something that would get your solutions early on, as in it wouldn't take that long. People used to get arbitration done in a matter of months. But then when the provision 26A was introduced, it was due to the military government that the provision was introduced, the 26A. Unfortunately, it was very unreasonable and it actually asked the arbitrators to go into greater details
of discussing why they reached upon something. And this was unfortunate. And this then later created a lot of lapses, as in time lapses. People could not, recording of evidence used to get late because after the recording of evidence, the arbitrator would actually discuss how exactly do you have to, reach upon certain solutions that they thought about and they reached. So it became something which was not how, even a former judge who majority of the times would be an arbitrator would actually find this to be, conflict resolution type of a thing. They would say that this is like any other court proceeding. So it is getting dragged on. On top of that, I have to give all the explanation into that. But still, a year is much better than 5, 6, 7, or 10 years in court. So people still do opt for arbitration a lot more than they opt for litigation. Usually litigation, if there is a chance that you can avoid it, people do avoid it. Otherwise, people do still go in our country a lot for litigation. Nowadays, this trend for mediation is introduced and people tend to go into mediation because they know that, and especially for those who actually understand the value of time. If someone doesn't understand the value of time, he will in any case go to litigation. It is inevitable. I hope there's some sort of a clarity of arbitration and mediation that is there now. Yes, sir. Thank you. All right. We have another question from Saad. Where is Saad? Saad. Yes, he's on. Assalamualaikum. Jee, walaikum salam. Saad, kaise hain? Achha sir, alhamdulillah. Aap kaise hain, khairiyat se? I am well. अच्छा सर, मेरा क्वेश्चन ये है कि जो आपने बताया कि कोई भी मीडिएटर बन सकता है, तो इज देयर एनी स्पेसिफिक लाइक प्री एक्सपीरियंस कह लें या फिर कोई प्री क्वालिफिकेशन कह लें कि जो रिक्वायर्ड है फॉर मीडिएटर बनने के लिए? देखिए, मीडिएटर एनीबॉडी कैन बी अ मीडिएटर. उसके अंदर फर्क सिर्फ इतना होता है कि हम लोग फिर कोशिश करते हैं कि टेक्निकल मीडिएटर्स के तौर पर आए. जैसे फॉर एग्जाम्पल BBA स्टूडेंट्स हैं, अब उनकी एक अंडरस्टैंडिंग होगी. अगर वो सप्लाई चेन के अंदर जाना चाह रहे हैं तो उनकी एक सप्लाई चेन की एक स्पेसिफिक नॉलेज होगी, कुछ मार्केटिंग किए होंगे, कुछ सेल्स किए होंगे. इसी तरह से जैसे मीडिएशन का डिस्प्यूट अगर उस चीज़ से रिलेटेड आए तो वी डू प्रेफर कि टेक्निकल मीडिएटर्स उससे रिलेटेड लोग आए. लॉयर्स का होना कोई लाजमी नहीं है. आर्बिट्रेशन के अंदर जैसे वो जो जिन साहिबा ने मुझसे अभी सवाल पूछा, सॉरी मुझे उनका नाम नहीं आता, तहसीन साहिबा यू कैन रेफर. तो उन्होंने जैसे अभी पूछा कि ये इतना जब टाइम लगता है तो इसके लिए यू नो व्हाट आर दी यानी इन कॉन्ट्रास्ट विथ मीडिएशन, तो उसमें एक चीज़ जो मैं अब बताना ऐड करना चाहता हूँ ये कि अमूमन आर्बिट्रेशन जो है वो टेक्निकल लोग करते हैं, मगर वो टेक्निकल लोग होते हैं जो कि सिर्फ और सिर्फ अल्लाह आपका भला करे ये जुडिशरी से आए हुए होते हैं. उनकी टेक्निकल नॉलेज नहीं होती है. टेक्निकल आर्बिट्रेशन जैसे फिडिक कॉन्ट्रैक्ट होते हैं, इंजीनियरिंग कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं, उनके लिए जो आर्बिट्रेशन होती है वो बहुत ही स्पेशलाइज्ड आर्बिट्रेशन होती है. उसमें एक टेक्निकल मेंबर होता है और एक आपका जुडिशियल मेंबर होता है जो रिटायर्ड कोई जज साहब हों, हाईकोर्ट के वो होते हैं. अब उन लोगों का अमन जिस तरह से वो कंडक्ट करते हैं वो बहुत डिटेल्ड होता है. अब उनकी डिटेल में जाने से अमन टाइम कंज्यूमिंग भी बहुत होता है, टाइम ज़्यादा लगता है. इस तरह से बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो कि अब आर्बिट्रेशन बजाते खुद को भी बहुत डिले करती हैं. ये चीज़ ऑफ कोर्स मीडिएशन में नहीं है. जैसे मैंने बोला, कोई भी टेक्निकल आदमी कभी भी किसी वक्त, मगर ग्रेजुएशन के बाद अमूमन ही कैन गो फॉर अ मीडिएशन कोर्स. अब ही शुड बी प्रोफिशिएंट विद द लैंग्वेज, दैट इज इट. यानी यही उसकी एक रिक्वायरमेंट होती है कि वो अंग्रेजी, उर्दू या जिस जबान के, जैसे आई कैन स्पीक फारसी, तो मैं बहुत सारी जो ईरान से यहाँ पे कंपनीज हैं उनके साथ मैंने मीडिएशन कराई है. क्योंकि आई एम फ्लुएंट इन स्पीकिंग एंड राइटिंग फारसी, तो मैं फारसी पर्शियन जो बोल लेता हूँ उससे मुझे एक अंडरस्टैंडिंग है. मैं बेसिक अंडरस्टैंडिंग के साथ आई कैन कंडक्ट मीडिएशंस. तो दीज आर लॉट ऑफ डिफरेंट थिंग्स दैट इन मीडिएशन आपके पास ये फ्लेक्सिबिलिटी रहती है. जो आर्बिट्रेशन या लिटिगेशन में तो खैर ऑफकोर्स बिल्कुल ही फ्लेक्सिबिलिटी नहीं होती आपके पास. ऑलराइट, वी हैव अनदर क्वेश्चन फ्रॉम आमना.
Yes, sir. First of all, thank you so much for your kind time from all of the guests in today's session. So, sir, I wanted to ask, in our previous meetup or our workshop, you mentioned that at times it happens that the opposed party comes to you or often asks you, ke aap un logo samjhaiye ya wo is tarah nahin kare, to how do you deal with them? Yeah, there was a question, but we were short of time. So how do you deal with them at the very moment? So like, for example, if they independently come to the center, ye kehna cha rahi hain? Exactly. If they are not your clients, like the opposed party, aapne kuch example di thi ke koi opposed party aur aapke paas aaye and they asked you ki aap un log ko samjhaiye jo aapke apne clients hain. अच्छा अमन, होता ये है जी कि जैसे इंडिपेंडेंट रेफरल अगर आता है तो उनको सबसे पहला सवाल एक ये होता है कि जी अगर हम आते हैं तो इसकी इम्प्लीमेंटेशन कैसे होगी, अगर कोई आदमी आपके पास है, कोई कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट अगर हो रहा है तो उसके अंदर किस तरह की सिचुएशन हमें फेस करनी पड़ेगी. अमन, उसके अंदर आमना साहब ये चीज़ का आप ख्याल रखिएगा कि उनको सबसे पहली चीज़ जो कन्विंस करनी होती है वो ये कि यहाँ आपका टाइम जो है वो एक सेव होगा. दूसरा, अगर कोई हमारे पास ऑलरेडी कोई क्लाइंट है जिसका ऑलरेडी केस चल रहा है यहाँ पे, तो आप लोगों के पास एक ऑप्शन होता है, यानी जो दूसरी अपोजिंग पार्टी आती है, कि आप अपना मीडिएटर सेलेक्ट करें. अब वो अगर कोई टेक्निकल केस है तो ऑफकोर्स वो टेक्निकल मीडिएटर जो है वो थर्ड मीडिएटर के तौर पर आएगा, एक उनकी तरफ से होगा और एक आपकी तरफ से होगा. अगर फॉर एग्जाम्पल दोनों पार्टीज बिल्कुल पहली दफा आ रही हैं सेंटर के पास और खुद इंडिपेंडेंटली आ रही हैं, तो वहां सबसे बड़ा प्रॉब्लम, जैसे आपके वाइस चांसलर साहब मिन्हास साहब ने भी ये सवाल पूछा था, उसकी इम्प्लीमेंटेशन का होता है. हमें सबसे बड़ा प्रॉब्लम जो फेस होता है वो होता है इम्प्लीमेंटेशन. हम इम्प्लीमेंटेशन जो है वो नहीं इस तरह से करवा पाते हैं, क्योंकि इंडिपेंडेंटली आता है तो उसको अगर खुदा ना खास्ता कोई पार्टीज उसके खिलाफ जाती हैं तो उनको पूरा वो रूट लेना पड़ता है कि फिर एक पार्टी सेटलमेंट अग्रीमेंट को लेके जाती है कोर्ट में और कोर्ट में फिर ले जाके उसको इम्प्लीमेंट कराती है. ऑफकोर्स इतना लंबा टाइम नहीं लगता, मगर फिर भी उस प्रोसेस के अंदर 6-7-8 महीने तो कहीं नहीं जाते. अनफॉर्चुनेटली इस्लामाबाद के अंदर वाहिद, जैसे मैं उस वक्त बता रहा था कि ये इम्प्लीमेंट हो गया है तो लोग डायरेक्टली जाके इसको इम्प्लीमेंट करा सकते हैं. सिंध के अंदर सिंध असेंबली ने कुछ किया नहीं है अभी तक, ना बलूचिस्तान वालों ने किया है, ना पंजाब ने किया है और ना खैबर पख्तूनख्वा ने किया है. तो हमें इस वक्त जब भी कोई इंडिपेंडेंट पार्टी आती है उसको पूरा प्रोसेस समझाना पड़ता है, उसके साथ बैठ के हम वो सेशंस करते हैं ताकि उनको एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग जो है प्रोसेस की वो रहे. जब उनको बेसिक अंडरस्टैंडिंग होती है और उनको ये बताया जाता है कि भाई अगर आप इससे भागेंगे इस प्रोसेस से तो कोर्ट आप पे 5 लाख रुपए का फाइन लगा सकती है, ये सुन के बहुत सारे लोग फिर आमादा होते हैं, वो कहते हैं कि जी ठीक है आप हमें बताइए तो हम इस प्रोसेस का जो है वो हिस्सा बनने के लिए तैयार होंगे. अमन, बहुत सारे लोग जो है वो एप्रिहेंसिव होते हैं, मगर उनको समझाने के बाद फिर लोग आते हैं मीडिएशन की तरफ. ज़्यादातर कॉरपोरेट एंटिटीज ही आती हैं बिकॉज उनको वो टाइम का ज़्यादा अफेक्ट होता है कि भाई टाइम बचे, टाइम ज़ाया ना हो, तो उनका एक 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 नेचुरल इंक्लिनेशन होता है towards coming right, into this CTR. Absolutely right. Very well defined. Thank you, sir. All right. Do you have any other question from the audience? Anyone? Ms. Saima Sadar is also thanking you, sir. My mic is not working. Thank you. I think ye. अच्छा, आई एम नॉट वेरी वेल अवेयर विद जूम, बट हाँ ये आया, थैंक्स अ लॉट जो साथ में आया. थैंक यू साइमा साहिबा. वैसे साइमा साहिबा क्या पढ़ाती क्या हैं? शी इज बेसिकली अ सीनियर लेक्चरर ओवर हियर एंड शी इज आल्सो एसोसिएटेड विद डिफरेंट कोर्सेज ऑफ मार्केटिंग एंड टेंपरेरी वर्ल्ड. अच्छा, वेरी नाइस. ऑलराइट, सो ऑन बिहाफ ऑफ डीएचएसएफआई यूनिवर्सिटी, थैंक यू एवरीवन फॉर बीइंग हियर, for joining us and for enlightening us with all the details of. I'm sorry, I was a bit late because I had a few clients. So मैंने आपकी मैडम को तो बता दिया था, आप सब लोगों को भी थैंक यू कि मैं थोड़ा सा लेट हो जाऊंगा. So I apologize for being a little late, but I hope you learned at the end. अल्लाह करे कि ये चीज आगे जाए और हमारा एक जो mental status है कि हर किसी को सिर्फ कोर्ट कचहरी में घसीटना है, हर किसी को यानी
एक इस तरह के प्रोसेस के अंदर यू नो एक ईगो का इशू बना के रखना, हमें भी अल्लाह ताला इसकी तौफीक अदा करे कि हम लोग एज अ नेशन इस तरह की सोच से बाहर निकले और थोड़ा ज़रा टॉलरेंट और पेशेंस का मुजाहरा करें और सालिसी या यू नो बैठ के बात करने की तरफ आए, ईगोज को साइड में रखें, ईगोज को ख़त्म करें, टाइम को ज़्यादा फोकियत दें इंशाल्लाह। सर थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस, और हमें आपने इतना इतनी डिटेल से समझाया इसको। टाइमा साहिबा कह रही है एलिमिनेट ईगो बहुत जरूरी है जी। यहाँ पे आधे ज्यादा लोग जो हैं सिर्फ और सिर्फ इस ईगो के चक्कर में आते हैं। ये सिर्फ अब एक अजीब सा एक ट्रेंड सा आ गया है कि जी किसी ने अगर कोई बात कही, आप रोडों पे आम फहम अगर देखिए तो आजकल इतना गुस्सा, इतना एक एग्रेशन है वो बस अल्लाह ताला कमी करे, बिकॉज दिस इन इटसेल्फ इज नॉट गुड। ये इसी तरह से तो छोटी छोटी बात के लिए कहते हैं जी पुलिस थाने ले चले, वो टाइम कितना ज़ाया होगा, पुलिस वाले बजाते खुद कितना तंग करेंगे, लोग सोचते नहीं है। आपस में कॉन्फ्लिक्ट होते हैं, आप बैठ के अपने एम्प्लॉय के साथ खुद बैठ के सॉल्व कर लें वो कहीं ज्यादा बेहतर होगा, टाइम बचेगा, पैसा बचेगा। लोग आजकल ये तो सालिसी सुलह का तो कॉन्सेप्ट कुरान का है, तो मजहब के नज़दीक भी है और हर मजहब में ये है कि भाई आप बैठ के सुलह कीजिए, निगोशिएट कीजिए, कॉन्फ्लिक्ट को जैसी वो उठे उसी वक्त ही ख़त्म कीजिए, लोगों की इज्जत बचती है जी इससे। ज़्यादा चीज़ें उछालने से आपके अपने लिए भी बुरा होता है और अगले के लिए भी इट इज़ बैड। I hope ke everything was as was very well learned, defined and well cleared. I guess the concepts some throughout the semester was developed in the students. I guess usme aur clarity aayi hogi because listening from the person who is actually implementing that wo ek different cheez ho jati hai. Hum log as a concept book padh ke book samjhate hain lekin jab tak ek koi implementation jis tarah aap you being the person. Thank you so much again. Ummeed ye karte hain ye cheeze achhi tarah ho jaye sabke zehnishin ho jaye ji. Everything what we read should actually go into the practical aspect. फिर मजा आता है। बिल्कुल ऐसे ही है। So thank you Afnan. So much. Thank you everyone. Thank you so much. Take care then. Khuda hafiz. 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 And inshallah when we will be happening on campus activities हमारी start होंगी. So we'll again bother you for another event. इंशाल्लाह उसके लिए भी बिल्कुल आई विल अप्रोच यू। ठीक है जी इंशाल्लाह। यस सर वी आर रियली लुकिंग फॉरवर्ड टू हियर फ्रॉम यू एंड टू हैव अ सेशन वंस अगेन बिकॉज़ दैट वाज वेरी रिलेवेंट टू अस। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया जी, थैंक यू सो मच। ये आमना साहब आपने बोला या मुझे असल में इट्स वेरी कंफ्यूजिंग ऑन दिस। हां आमना सर बिल्कुल जी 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 ठीक। थैंक यू जी, थैंक यू। थैंक यू सर। ऑफिसर डॉक्टर।